इस तकनीक के दो भाग हैं। पहला है वीरज का संकलन ते संभाल करना, ते दूसरा है गर्मी में आई मादा नूं वीरज दान करना। मसनूई वीरज दान के फायदिਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਇਸ ਨੂੰ ਵਿਕਸਿਤ ਕਰਨ ਲਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ, ਪਰ ਸ਼ੁਰੂਆਤੀ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਨਹੀਂ ਸੀ। वीरज का संकलन गऊ की योनि में स्पंज या गेंदनुमा औजार रख के कुदरती मिलान तो बाद किया जाता सी, जिस नाल संक्रामक रोग भी एक पशु तो दूजे पशु वल जा सकते सन। इस तो बाद एम्प्यूला की मालिश करके या बिजली के हल्के झटके नाल भी वीरज लिया जान लगा, पर सब तो वध सुरक्षित ते आसान ढंग साबित होया ਇਹ ਵੀ ਜਾਂ बनावटी योनि नाल वीरज का संकलन करना। यह अज का विकसित ते प्रचलित ढंग है। यह भी सख्त रबड़ की एक नाली हुंदी है जिसनों इनर लाइनिंग, रबड़ कोन ते टेस्ट ट्यूब की मदद नाल तैयार किया जाता है। इस दे एक साइड ते लगे वाल तो गर्म पानी 41 डिग्री सेंटीग्रेड पाया जाता है ते हवा भरी जाती है। एवी नूं चिकनाई देने लई कुछ वैसलीन लगाई जाती है तां जो साह नूं कुदरती मिलान का एहसास होवे। टेस्ट ट्यूब नूं अपारदर्शी कपड़े या कागज नाल ढकिया जाता है तां जो सूरज की सीधी रोशनी उस उपर ना पवे। इस तकनीक के अगों दो भाग हैं। पहला है तरल वीरज या डाइल्यूट सीमन तकनीक, ते दूजा है हिमीकृत वीरज या फ्रोजन सीमन तकनीक। इस तकनीक के शुरू होने तो एक लंबा समा बाद तक डाइल्यूट सीमन तकनीक ही चलती रही। इस विधि में AI सेंटरां विच साण रखे जाते हैं ते उन्हां दा वीरज लैके माइक्रोस्कोप से परखण तो बाद उसकी गुणवत्ता के आधार पर उस विच डाइल्यूट मिला लिया जाता है ते फिर इसनूं बर्फ के बक्सियां विच रख के छोटे AI सेंटरां नूं भेजिया जाता है। इसकी वरतों सिर्फ 2 या 3 दिन तक ही की जा सकती है। आओ वेखते हाँ वीरज नूं डाइल्यूट विच मिलाउण दी लोड़ क्यों हुंदी है। शुद्ध वीरज सिर्फ 4-5 घंटे ही जिउंदा रहिंदा है, जदों कि डाइल्यूट विच मिलाउण नाल ये 3-4 दिन तक ठीक रह सकता है। शुक्राणुआं नूं भोजन ते ताकत दिंदा है। वीरज का pH एक जिहा रखता है, कीटाणुआं दे वाधे नूं रोकदा है ते वीरज की मात्रा नूं वधाउंदा है।